So hello everyone and a very good morning to all of you. Welcome back once again to the session of PIB 24/7. I am Manish Mishra and guys, in today's session we will discuss 5 more questions from the PIB news. So let's start with the session. But before we begin, do subscribe to our channel and press this bell icon, and also you can join this Telegram group for daily quizzes. And this is a brief information about me. If you want to follow me on Instagram, Mashi Manish is my ID. Okay, so let's start with question number 1. Recently, natural gas marketing reforms has been approved by the cabinet. With respect to the reforms, identify the correct statement. So, natural gas marketing reforms ko identify approve kiya gaya hai by the cabinet. To usme se kuch teen important baatein hain jo ki hum aaj padhenge. Bahut choti choti si hain. That is, itna zyada detail mein hume padhna nahi hai. Bahut brief si teen choti choti baatein. Bas unko jaan lete hain. Okay, what are these 3 things? So, सबसे पहली बात यह है कि टू प्रिस्क्राइब द स्टैंडर्ड प्रोसीजर टू डिस्कवर द मार्केट प्राइस थ्रू अ ट्रांसपेरेंट एंड कॉम्पिटेटिव प्रोसेस ऑफ ई बिडिंग. इसमें जो ई बिडिंग है उसको प्रमोट किया जाएगा और उसके लिए एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर अप्रूव कर दिया गया है थ्रू दिस मार्केटिंग रिफॉर्म्स. अब ये जो ई बिडिंग होती है, पहले इसमें क्या होता था, जो अफिलियट कंपनी होती थी. अफिलियट कंपनी का मतलब आई होप आप सबको पता है. अफिलियट कंपनी को हम इन शॉर्ट अफिलियट्स भी बोलते हैं. So, affiliates company guys वो होती है कि जैसे suppose कि कोई एक company है जो कि दूसरी company में shareholder है. Okay, so वो दूसरी company उसकी क्या हो जाएगी, affiliate हो जाएगी. Other than this, अगर let us say there are 2 companies जिनको कोई एक third company run कर रही है, तो ये जो 2 companies होंगी जिसको third party run कर रही है, वो उस third party का क्या होगा, affiliates होगा. Okay, so अब जो ये नए marketing reforms आए हैं, इसमें क्या किया गया है कि जो पहले e-bidding होती थी. So let us say कि Reliance Industry का कोई Reliance Industry Limited का कोई venture है, let us say X. तो अगर Reliance Industry Limited ने gas को बेचना है, okay, so जो उसकी company है X, जो X है वो e-bidding में participate नहीं कर पाएगा, ऐसा पहले होता था. But now जो affiliated companies है, जो affiliates हैं, to permit affiliate companies to participate in bidding process for the sale of gas. But now they'll be able to participate in the e-bidding process. Alright, so I hope आपको ये concept clear है. अफिलिएट्स का मतलब आई होप क्लियर. अफिलिएट्स वो कंपनीज होती हैं जैसे जिन कंपनीज में आपस में समवॉट कोई ना कोई रिलेशन होता है, चाहे शेयर होल्डिंग का चाहे फिर ओनरशिप का. राइट, और इससे पहले क्या होता था कि जो अफिलिएट्स होते थे वो ई बिडिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते थे, बट नाउ दे कैन पार्टिसिपेट आफ्टर दीस मार्केटिंग रिफॉर्म्स. ओके, और ये ई बिडिंग प्रोसेस जो भी होगा ये काफी ज्यादा ट्रांसपेरेंट और कॉम्पिटेटिव होगा, जिससे प्राइस डिस्कवरी हो सकेगी ऑफ द नेचुरल गैस, और उसके लिए भी एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर लॉन्च किया गया है बाय द गवर्नमेंट. ओके, and next is to allow marketing freedom to certain field development plans. जो field development plans हैं, उनको marketing की freedom दी गई है, जो कि already production sharing contracts में already उनको pricing freedom दी जा चुकी है. Okay, जब ये production sharing contracts होते हैं, मैं बता देता हूँ आपको. In short, production sharing contracts basically guys, it is an agreement between the contractor and the government. एक contractor है कोई और ये गवर्नमेंट है, इन दोनों के बीच का ये एग्रीमेंट है, जिसमें जो कॉन्ट्रैक्टर होता है, ओके, जो कॉन्ट्रैक्टर होता है उसके ऊपर एक्सप्लोरेशन रिस्क होता है पूरा, और जो भी प्रोडक्शन और डेवलपमेंट की कॉस्ट होती है ऑफ द ऑयल फील्ड, या फिर जो भी एक्सप्लोरेशन का जो भी खर्चा है, जो भी प्रोडक्शन का खर्चा है, जो भी डेवलपमेंट का खर्चा है, पूरा का पूरा किसके पास होता है, इस कॉन्ट्रैक्टर के पास. और बदले में इसको क्या मिलता है, प्रॉफिट. ओके, सो दिस इज नोन एज प्रोडक्शन शेयरिंग कॉन्ट्रैक्ट. So, ये अब हुआ ही कि जो फील्ड डेवलपमेंट जितने भी प्लांट्स हैं, फील्ड डेवलपमेंट प्लांट्स पे मार्केटिंग फ्रीडम दी गई है, और जिनको ऑलरेडी प्रोडक्शन शेयरिंग कॉन्ट्रैक्ट्स के थ्रू प्राइसिंग फ्रीडम दी जा चुकी थी. दिस पॉइंट इज नॉट सो इंपॉर्टेंट, बट यस, हमें इसमें प्रोडक्शन शेयरिंग कॉन्ट्रैक्ट्स का मतलब समझना था, वो हमने समझ लिया. सो दीज 2 पॉइंट्स आर रियली इंपॉर्टेंट गाइस, कि जो ई बिडिंग प्रोसेस है उसके लिए स्टैंडर्ड प्रोसीजर लॉन्च किया गया है, एंड देन जो ई बिडिंग का प्रोसेस है, नाउ अफिलिएट्स कैन ऑल्सो पार्टिसिपेट इन द बिडिंग प्रोसेस. ओके, so this was this news guys. So let's talk about the question. We have to identify the correct statement, and can you tell me the name of Minister of Natural Gas in India? Write down in the comments the name of Minister of Natural Gas. Okay, so correct statement identify karna. Statement 1 is standard procedure to discover market price of gas has been prescribed. This is absolutely correct e bidding ke liye, and affiliate companies are now allowed to participate in the bidding process. This is also correct guys. So both the statements are absolutely correct, which means option C, both 1 and 2 will be the correct answer. Alright. And now let's come to the question number 2. So the question is, with which university, Department of Empowerment of Persons with Disabilities? This department guys obviously is under the Ministry of Social Justice and Empowerment, which is headed by Thawarchand Gehlot.
So this department has organized international conference on mental health looking beyond COVID-19 tomorrow. Okay, so ये एक international conference है that was organized by this department और इसका नाम आप याद रखें international conference on mental health looking beyond COVID-19 tomorrow. So the question is with which university this conference was organized? Okay, so guys the university of Melbourne. Okay, University of Melbourne which is in Australia. Alright, Australia की university है, so इन दोनों ने मिलके Department of Empowerment of Persons with Disabilities and University of Melbourne दोनों ने मिलके इस International Conference on Mental Health को organize किया है, and this conference guys is a part of an MOU that was signed between this department and the government of Australia to promote the rights of persons with disabilities and to rehabilitate the mental health. जो mental health है, उसको rehabilitate करने के लिए, जो mental issues है, उसको tackle करने के लिए this MOU was signed between the Department of Empowerment of Persons with Disabilities and the Government of Australia. Okay, and these are some focused issue in this conference. This conference के कुछ focused issue थे. So mental health rehabilitation, particularly in the context of the prevailing situation due to COVID-19. हम सबको पता है COVID की वजह से काफी लोगों को बहुत सारा नुकसान हुआ है, जिससे कि हमारे जो mental health है वो खराब होता जा रहा है. तो उसको rehabilitate करने के लिए इस conference में बात की गई थी. Other than this, stress management for frontline non-health workers, maintaining mental health, suicide and associated media reports in India, and mental health and human rights in India and Australia. Mental health and human rights का आपस में क्या relation है? उसको discuss करते हुए इस conference को organize किया गया, right? So these are some focused issue guys of this conference. Now let's come to the question. So the correct answer to this question is what? University of Melbourne. Option A. This question guys is important because it can be asked in your exam, because COVID से देखो generally बहुत सारे question नहीं आएंगे आपके exam में, because you know COVID से related information काफी है. In fact अभी UPSC का exam हुआ था, उसमें COVID से related एक भी question नहीं आया. It was expected. So upcoming exams में भी आप COVID से related जो भी अगर आपने information याद करनी शुरू करी है, gather करनी शुरू करी है, so ऐसा मत करो, because there is no benefit. COVID से related already बहुत सारी information है, so examiner उसमें से नहीं पूछेगा. हाँ, अगर कुछ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, लाइक अगर ये कॉन्फ्रेंस था तो ये कॉन्फ्रेंस ठीक है कोविड से रिलेटेड है, बट ये मेन रिलेटेड है किससे? मेंटल हेल्थ से. सो दिस कैन बी आस्क्ड इन योर एग्जाम. ऑलराइट, सो नाउ लेट्स कम टू क्वेश्चन नंबर 3 व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. ये क्वेश्चन आपके पेपर में कहीं ना कहीं फेज 1 फेज 2 में कभी ना कभी किसी ना किसी एग्जाम में जरूर मिलेगा. सो व्हाट इज द नेम ऑफ इंडियाज फर्स्ट एवर ब्रांड ऑफ कॉटन. सो जो इंडिया का कॉटन था, जब तक हम कॉटन बनाते थे उसकी कोई ब्रांडिंग नहीं थी, बट अब इंटरनेशनल ट्रेड में जो हमारे देश का कॉटन होगा वो एक ब्रांड के नाम से जाना जाएगा. सो दैट इज द क्वेश्चन ओनली. व्हाट इज द नेम ऑफ इंडियाज फर्स्ट एवर ब्रांड ऑफ कॉटन. सो द नेम इज व्हाट? कस्तूरी. ऑप्शन बी, कस्तूरी इज द नेम ऑफ द इंडियाज फर्स्ट एवर ब्रांड ऑफ कॉटन व्हिच वाज रिसेंटली रिलीज्ड बाय द टेक्सटाइल मिनिस्टर स्मृति ईरानी. स्मृति ईरानी शी इज ऑल्सो द मिनिस्टर ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट. ओके, सो इन्होंने ये हमारा जो इंडिया का पहला कॉटन का ब्रांड है और उसका लोगो, ये इसका लोगो है कस्तूरी कॉटन का, लोगो भी आपको पता होना चाहिए. सो दिस दीज टू थिंग्स वर लॉन्च्ड एंड दिस लोगो दिस ब्रांड विल रिप्रेजेंट वाइटनेस ब्राइटनेस सॉफ्टनेस प्योरिटी लस्टर द स्पेलिंग इज रॉन्ग लस्टर यूनिकनेस एंड इंडियननेस. ओके, एंड इसके अलावा अगर हम बात करते हैं जो कॉटन है इंडिया में, जो कॉटन से रिलेटेड जो भी फैक्ट्स एंड फिगर्स है इन इंडिया, so India guys is the second largest producer and the largest consumer of cotton in the world. And remember here one thing, कि अभी currently China number one है, लेकिन India और China में जो positioning है वो change होती रहती है, कभी India number one, कभी China number one. So according to the government of India, ये PIB से direct line उठाई गई है, India is the second largest producer of the cotton currently, but China और India में वो reshuffling होती रहती है. Okay, but India is the largest consumer of the cotton in the world. इंडिया में एक साल में अबाउट 6 मिलियन कॉटन का प्रोडक्शन होता है, लगभग 6 मिलियन ऑफ कॉटन इज प्रोड्यूस्ड एवरी ईयर इन इंडिया, जो कि पूरे वर्ल्ड का कितना है 23%, विच इज अबाउट 23% ऑफ द टोटल प्रोड्यूस्ड कॉटन अक्रॉस द वर्ल्ड. इसके अलावा इंडिया जो है 50% प्रोड्यूस करता है ऑफ द टोटल ऑर्गेनिकली प्रोड्यूस्ड कॉटन. जो ऑर्गेनिकली प्रोड्यूस कॉटन होता है उसमें मोर देन 50%, यानी कि 50% इज प्रोड्यूस्ड बाय इंडिया. And CCI, Cotton Corporation of India, has opened 430 procurement centers in all the cotton growing states and payments are being made within 72 hours. 72 घंटे के अंदर अंदर जो भी cotton farmers हैं उनको payment कर दी जाती है. और इसके अलावा एक mobile app भी launch की गई इस event में, Cot Alley नाम की, which has been developed by CCI for providing latest news regarding the weather condition, crop situation and best farm practices to the farmers. जो farmers हैं उनको weather conditions के बारे में बताने के लिए
एंड इसके अलावा यू नो बेस्ट फार्म प्रैक्टिसेस को फॉलो करने के बताने के लिए वन सेकेंड. हाँ, सो इन सभी चीजों के लिए ये ऐप लॉन्च की गई कॉट एली. ओके एंड नाउ लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन. सो द करेक्ट आंसर इज व्हाट गाइस? ऑप्शन बी कस्तूरी इज द करेक्ट आंसर. एंड नाउ लेट्स कम टू द क्वेश्चन नंबर 4. विच बैंक हैज रिसेंटली लॉन्च द ऑनलाइन बिजनेस मेंटरिंग प्रोग्राम फॉर एमएसएमई जिसका नाम है एमएसएमई प्रेरणा. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बिकॉज दिस इज बेस्ड ऑन एमएसएमई और एमएसएमई के एम्पावरमेंट की काफी ज्यादा बात करी जा रही है आजकल हमारे देश में बिकॉज कोविड की वजह से काफी नुकसान हुआ है उनको. सो एमएसएमई प्रेरणा नाम का एक बिजनेस मेंटरिंग प्रोग्राम है एमएसएमई के लिए, उसको किस बैंक ने लॉन्च किया है? सो द करेक्ट आंसर हियर इज व्हाट? इंडियन बैंक. ठीक है, इंडियन बैंक इसका करेक्ट आंसर है. आई होप यू ऑल रिमेंबर दैट द हेडक्वार्टर ऑफ इंडियन बैंक इज इन चेन्नई एंड इट्स एमडी एंड सीईओ इज पद्मजा चुंद्रू. पद्मजा चुंद्रू. ओके एंड अदर देन दिस यू शुड रिमेंबर कि इंडियन बैंक के अंदर मर्ज हो गया था इलाहाबाद बैंक रिसेंटली. ओके सो ये एमएसएमई प्रेरणा वाज लॉन्च्ड बाय इंडियन बैंक एंड दिस वाज लॉन्च्ड गाइस बाय फाइनेंस मिनिस्टर. यू शुड ऑल्सो रिमेंबर दिस दैट दिस एमएसएमई प्रेरणा प्रोग्राम ऑफ इंडियन बैंक वॉज लॉन्च बाय हूम? सो इट वॉज लॉन्च बाय फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन एंड इट इज एन ऑनलाइन बिजनेस मेंटरिंग प्रोग्राम फॉर एमएसएमई लॉन्च इन कोलैबोरेशन विद अ प्राइवेट कंपनी which is known as Purnatha & Co. Okay, the name of the company is what? Purnatha & Co. So, remember the name of the company also. Kiske saath milke isko launch kiya gaya. So, the name of the company is what? Purnatha & Co. And in total, there will be 12 sessions in local languages. Local languages mein 12 sessions conduct karai jayenge. And it will help entrepreneurs to acquire expertise in handling financial and managerial skills, building capacity to handle crisis in their business and also understanding the risk management. So basically, जो भी business से related जितना भी ज्ञान होता है वो सब दे दिया जाएगा MSME entrepreneurs को through this program MSME Prerna. और इसमें ये काफी normal सी बात है कि जो managerial और financial skills हैं that will be provided by that private company Purnatha & Co. while the banking related information will be provided by the इंडियन बैंक बिकॉज दे आर कोलैबोरेटिंग विद ईच अदर. सो कुछ काम पूर्णता इन कंपनी करेगी, कुछ काम इंडियन बैंक करेगा. ओके सो दैट वाज दिस न्यूज गाइस एंड नाउ लेट्स कम टू द क्वेश्चन. द करेक्ट आंसर इज व्हाट? ऑप्शन ई इंडियन बैंक. ओके एंड नाउ लेट्स कम टू द लास्ट क्वेश्चन फॉर टुडे व्हिच इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. विद व्हिच ऑर्गेनाइजेशन नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन. आई होप आप सबने नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन का नाम सुना होगा. इट इज अ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन विच वॉज एस्टैब्लिश्ड in 2008 under the National Skill Development Mission and its basic objective is to promote skill development in India. Okay, ये 2008 में established हुई थी, 2008 में and currently Mr. A.K. Nair, A.K. Nair is the chairperson of this National Skill Development Corporation and it is headquartered in New Delhi. Established in 2008, non-profit organization है under the Companies Act of 1956. Okay. So this is some brief information about NSDC. So this has signed an MOU with which organization for empowering women through skill training. Okay, so this organization guys is option B, FICCI Ladies Organization. Okay, so remember the answer. FICCI Ladies Organization is the correct answer and this is the news. So recently this MOU has been signed between FICCI Ladies Organization and National Skill Development Corporation. And why this MOU has been signed? ताकि जो वुमेन है उनकी एम्पावरमेंट की जा सके थ्रू देयर स्किल डेवलपमेंट एंड हेंस प्रोवाइडिंग देम द विद द एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज. ओके इसमें उनको बेसिकली जो प्लेसमेंट्स होंगी वो भी प्रोवाइड कराई जाएगी बोथ डोमेस्टिक एंड ओवरसीज. सो दिस इज व्हाई दिस एमओयू हैज बीन साइंड एंड रिमेंबर द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट दिस एमओयू हैज बीन साइंड अंडर द 3C इनिशिएटिव ऑफ फिक्की लेडी ऑर्गेनाइजेशन. एंड व्हाट इज दिस 3C इनिशिएटिव? 3C स्टैंड्स फॉर कॉम्पिटेंसी कैपेसिटी एंड कॉन्फिडेंस बिल्डिंग. ताकि अमंग द वुमेन, ताकि जो वुमेन है वो अपनी एंटरप्रेन्योरशिप स्किल्स को डेवलप कर सके एंड देयर बाय क्रिएटिंग बेटर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज फॉर देम. ओके सो ये 3C इनिशिएटिव का तीनों के सी नाम याद रखें, कॉम्पिटेंसी कैपेसिटी एंड कॉन्फिडेंस. दिस इज अ प्रोग्राम ऑफ फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन, कभी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है. राइट एंड चलते चलते फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन की बात कर लेते हैं. सो इट वॉज एस्टैब्लिश इन 1983 एज अ सब्सिडरी ऑफ फिक्की. फिक्की का एक सब्सिडरी है एंड इट इज ऑल्सो हेडक्वार्टर्ड इन न्यू दिल्ली. एंड इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है? टू प्रमोट एंटरप्रेन्योरशिप एंड प्रोफेशनल एक्सीलेंस अमंग वुमेन थ्रू सम वर्कशॉप सेमिनार्स एंड एक्सेट्रा. ओके सो बेसिकली वुमेन के अंदर, महिलाओं के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट करना, उनके अंदर की जो प्रोफेशनलिज्म है उसको बढ़ाना,
That is the basic objective of FICCI Lady organization. Established in 1983 under FICCI. Location, it is in, located in New Delhi. Okay. So therefore, the correct answer is what? Option B, FICCI Ladies organization. Alright. And guys, that's it for the session. I hope our session clear hai and there are no doubts. If you have any doubts, you can ask me in the comment section. Thank you so much for watching. Milte hain kal ke session mein. Goodbye, take care and God bless.